डियर स्टूडेंट्स, टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। इस वक्त जो है वो उमर दराज हमें टेस्ट देने के लिए आए हैं। उमर दराज बेटा आप रेडी हैं? ठीक है, अगर आप रेडी हैं तो फिर टाइपिंग स्टार्ट कर दें। शाबाश। लॉ के ऊपर ये भी टाइपिंग होगी। उमर दराज भी शार्प स्टूडेंट है। देखते हैं कि उमर दराज की टाइपिंग स्पीड क्या रहती है। शाबाश शाबाश। शाबाश शाबाश उमर दराज। वेरी गुड बेटा, आपको बहुत अच्छी जो है वो स्पीड के साथ आपने लिखा है 58 वर्ड पर मिनट जी। वेरी गुड। ये इस बैच की मेरे ख्याल में टॉप स्पीड हमारे सामने आ गई है। टोटल जो है वो 58 वर्ड पर मिनट आए हैं 1 मिनट के अंदर। थोड़ा सा ऊपर करें बेटा, टाइम दिखाऊँ, देखें ज़रा क्या है। 1 मिनट 8 सेकंड के अंदर इन्होंने बोर्ड कंप्लीट किया है। 40 मिस्टेक की थी लेकिन सारी मिस्टेक जो है वो ठीक कर दी है। वेरी गुड उमर दराज, क्या बात।